ये नीचे जो ग्रीन कलर का ग्राफ है ये फ्लो ओवर टाइम ग्राफ है। ये कितना फ्लो जा रहा है टाइम के हिसाब से वो दिखा रहा है। नॉर्मली जब हम वेंटिलेटर स्टार्ट करते हैं एडल्ट पेशेंट में तो फ्लो को अराउंड 60 लीटर पर मिनट रखना है और पेशेंट का कंडीशन के हिसाब से हम फ्लो को कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अगर पेशेंट सीवियरली टैकिपनिक और डिस्निक है विथ एयर हंगर तो हमें फ़्लो ज़्यादा चाहिए होता है। अगर फ़्लो कम रखेंगे तो पेशेंट को और ब्रेथलेसनेस और एयर हंगर होगा, उसको लगेगा कि कुछ हवा आ ही नहीं रहा है। तो इसीलिए फ़्लो को हाई रखना है और उसके हिसाब से धीरे धीरे पेशेंट के हिसाब से उसको कम करते जाना है। यहाँ पे जो फ़्लो है वो डिसलेरेटिंग पैटर्न है, मतलब